हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक बताने वाला हूं। जैसे कि आपके अगर मोबाइल में अगर कोई फ़ोन करता है, कॉल आता है, तो जैसे रिंगटोन बजता है, गाना बजता है, तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊँ कि अगर व्हाट्सएप पे अभी आपको कोई मैसेज भेजा, कोई मैसेज भेजा, तो नोटिफिकेशन में आपका सॉन्ग बजेगा दोस्तों, रिंगटोन की तरह बिल्कुल। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ करना क्या था। तो सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे 3 डॉट लाइन दिखाएगा, उस पर क्लिक करके आपको सेटिंग में चले जाना है। तो मैं से यहाँ पे सेटिंग में चले जाता हूँ। उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को यहाँ पे मिल रहा होगा दोस्तों, नोटिफिकेशन का। तो सिंपली आपको नोटिफिकेशन में क्लिक कर देना है। अब यहीं पे सारा फंडा, यहीं पे दोस्तों, यहीं पे वीडियो पे एंड तक बने रही जाए ना, नहीं तो समझ में नहीं आ गया आपके। तो सिंपली आपको यहाँ पे जो फर्स्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों, नोटिफिकेशन टोन, मैसेज में जो नोटिफिकेशन टोन है, सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पे म्यूजिक से अगर सॉन्ग ले जाते हैं तो म्यूजिक से ले सकते हैं, फाइल म्यूजिक से ले सकती है दोस्तों। तो चलिए मैं यहाँ पे म्यूजिक से ले लेता हूँ। जैसे अभी यहाँ पे देख सकते हैं मेरे म्यूजिक ओपन करने के बाद यहाँ पे ढेर सारे सॉन्ग आ गए हैं दोस्तों। चलिए मैं यहाँ पे कोई भी सॉन्ग ले लेता हूँ। जैसे मैंने ये सॉन्ग सुना दिया आपको, तो ये सॉन्ग को मैं यहाँ पे डन कर लिया। उसके बाद मैं ओके कर देता हूँ दोस्तों। आपको भी इसी तरह ओके कर लेना है। आप ओके करने के बाद जैसे दोस्तों कोई अगर आपके व्हाट्सएप पे कोई भी मैसेज भेजेगा, तो आपको नोटिफिकेशन में गाना बजेगा, जो भी आप गाना सेट किए होंगे, रिंगटोन सेट किए होंगे दोस्तों, गाना बजेगा। दोस्तों वीडियो कैसे लग रहा है, अच्छी लगे तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे। वो आप हमारे चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कर दे। इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहता हूँ दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।